जानवरों के शरीर के अंदर मिली सबसे अजीबोगरीब चीजें। सबसे पहले थाईलैंड में एक ऐसा कछुआ पाया गया जिसके पेट में करीब 915 सिक्के मिले और इन सिक्कों के वजन के चलते कछुए का शल तक भी टूट गया था। दरअसल ये कछुआ एक पौंड में रहता था जहाँ पर लोग अपनी विश के लिए पौंड में सिक्के फेंकते थे जिसे ये कछुआ निगल जाता था। नंबर 2, एक बार फ्लोरिडा में लोगों को समुद्र के किनारे एक मरी हुई टाइगर शार्क मिली और क्यूरियोसिटी के चलते जब लोगों ने उसे काटा तो उनके होश उड़ गए क्योंकि उस शार्क के पेट में पैसों से भरा एक बैग था। हैरान कर देने वाली बात तो ये थी कि इतने पैसों से भरा बैग आखिर शार्क को कैसे मिला।